yesterday we discussed in the case of your binary file, how we can insert a new record, then display all records or search a record. So these things, things we have already discussed yesterday. In 1 hour period, we will discuss these program again better. We will make the program. Now we will discuss in the third type of your file ending is your comma separated value file, CSV. Okay? This is the third type of your file ending. It is very much similar to your text file, but there are some differences. There are different functions, inbuilt functions that are different. So for using CSV file, we will have to import. Good morning, sir. Very good morning. बेटा पहले तो आपको पता होना चाहिए कि CSV file होती क्या है. In case if we create a file in Excel, so there are different cells. But if we transfer that file to any other computer, ठीक है, हो सकता है कोई बैंकिंग की फाइल हो, किसी भी, जब हम एक उसको ट्रांसफर करते हैं किसी दूसरे कंप्यूटर में, तो वहां पे सॉफ्टवेयर कंपेटेबिलिटी नहीं रहती. तो हमारे पास एक सीएसपी क्या है, इट इज जस्ट लाइक ए टेक्स्ट फाइल. मैं यहाँ पे आपको बना के बता रहा हूँ. आई एम ओपनिंग एक्सेल. Suppose I am taking your roll number, here I am taking name, here I am taking marks, and 1, 2, 3, 4, 5 here I am taking name A, and marks. Here. Now I am saving this file. Saving in desktop. Name of the file is students. But I am taking here CSV. I save this file. There is one message. Okay. Now I minimize this. Here is my CSV file. If I am opening this file in the Notepad, so different files values are separated by a comma. So this is, that's why it's called comma separated value. So in place of comma, you can use semicolon, you can use dot, different symbols we can use. So this is a very light file. If you will check the size of your Excel file, suppose its size is near about 1 or 2 MB. So aapke paas jo file hogi CSV, it will be of KBs. So this is where, when you CBSE sent the result to the school of class 2 and 10, they are giving the result in CSV format. Okay, so very lightweight, very light. In when we transfer the file in internet, transfer is very easy and less time consuming. वहां पे फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में वो डाटा डिलीवर हो जाएगा. तो विद द हेल्प ऑफ योर पाइथन, इवन वी कैन ओपन दिस फाइल इन एक्सेल आल्सो. एक्सेल में कैसे आ जाए, तो देखो एक मल्टी, यू कैन से मल्टी सॉफ्टवेयर
You can say in different softwares we can open the CSV file. Okay, the CSV file can be used in DBMS softwares. We can open this in Excel spreadsheet softwares. We can use with the help of Python. So in multiple places we are using CSV file. Now, how we can create and assess CSV file with the help of Python coding? So you will have to import CSV module. ठीक है, ये हमने मॉड्यूल सबसे पहले इंपोर्ट करना है. अब मैं यहाँ पे अगेन आई एम मेकिंग द प्रोग्राम विद द हेल्प ऑफ फंक्शंस, क्योंकि फंक्शन इज इन योर सिलेबस. तो मैं आई एम डेफ कीवर्ड यूजिंग, फंक्शन इज इंसर्ट रिकॉर्ड नाउ इन दिस प्रोग्राम. First of all, create the file object. F is equal to open. Then name of the file you want to create. I want to create a result dot CSV. Because I am going to write the data, so I will take append mode. Okay. Now. अब आपने क्या करना है कि हमारे पास जैसे हमने इन डाटा कनेक्टिविटी हमने कर्सर बनाया था, उसमें कर्सर क्या करता है, एक एनवायरनमेंट क्रिएट करता है कि डेटाबेस में से डाटा को पिक करना और इंसर्ट करने के लिए. वो भी हम बाद में डिस्कस करेंगे. इन नेक्स्ट वीक वी विल डिस्कस डाटा कनेक्टिविटी, जो हमने मोस्टली दिस इज नॉट ए पार्ट ऑफ दिस टर्म, बट नेक्स्ट टर्म का पार्ट है. पर क्योंकि in next term there will be very less time for you, because in the month of November if exams are there, it means in November December, after that there will be only January Feb. Jan Feb is there, so they are saying it is a term 2, but it will be of 2 or 3 months. Okay, that's why we are already we covered there is only one topic, that is networking. ठीक है, जो हमने बाद में करेंगे, बाकी सारा सिलेबस हम पहले कर. तो हमने यहाँ पे एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है. ठीक है, सपोज हमने एक वेरिएबल ले लिया s, then equal to csv writer. सो राइटर इज अ फंक्शन. ठीक है, तो इसमें आपने क्या लेना है, f. So now we are creating one environment for writing the data in CSV file, write function. ठीक है, अब इसमें जो डेटा राइट करना है ना, वो राइट रो से होना है. जो भी डेटा राइट करना है राइट रो. ठीक है, तो यहां पे हमने ले लिया एक, अब हमने s बनाया था ना, s डॉट राइट रो. अब सबसे पहले हमें चाहिए ऊपर की तरफ इन सीएसवी फाइल देयर आर हेडिंग्स लाइक रोल नंबर, नेम, मार्क्स. सबसे पहले हमें वो राइट करवाना है, तो आपने क्या करना है, इसको लिस्ट की फॉर्मेट में, क्योंकि राइट रो से सिर्फ लिस्ट राइट होती है. ठीक है, पहली फील्ड कौन सी थी हमारी, हम ले लेते हैं एडमिशन नंबर. सेकेंड वी विल टेक नेम. Third field we will take grade. So three fields we are taking. These are field heading. ठीक है, जैसे हम यूज करेंगे आपके पास डेटा राइट हो जाएगा. But in this book, your book, there is a, after that there is a loop. वहां पे लूप अगर 5 times चलाएंगे तो 5 rows ऐड होंगे. पर इन प्लेस ऑफ डूइंग दिस, व्हाट वी विल डू हियर, वी विल कॉल दिस फंक्शन अगेन एंड अगेन. जैसे हमने बाइनरी फाइल में किया था कि फंक्शन को बार बार कॉल करेंगे तो बार बार रिकॉर्ड ऐड हो जाएंगे. ठीक है, तो हमें एक सिर्फ ये लाइन सिर्फ एक बार राइट करवानी है, नॉट ए मल्टीपल टाइम.
ठीक है, फर्स्ट टाइम। अब आपके पास वी नीड एडमिशन नंबर, सो फॉर दिस वी विल गेट द इनपुट फ्रॉम यूजर एंटर एडमिशन नंबर एंड देन वी टेक नेम, so it is a string, no need to convert this into integer. Similar to the binary file, usme humne aise kiya tha. Then we will take a grade. Grade is also in text format, grade A B C. Don't convert it into integer. So three variables we are getting from the user. अब आपने क्या करना है कि इसको आपने फाइल में राइट कराना है, तो सेम फॉर्मेट विल बी एस डॉट राइट रो, क्या आपने राइट करवाना है स्क्वायर ब्रैकेट में, आपने ले लिया लिस्ट में ए एन, देन यू विल टेक एन, देन यू विल टेक जी. Okay, we are not using double quotes or single quote. Reason is these are the fixed value, but here a n is a variable, n is a variable, and g is a variable. Clear? It's visible. You can come to the side first box if you want. Visible is. Okay. अब आपने इससे क्या होगा कि data write हो गया. आपने अब इसके बाद आपने क्या करना है, file को close कर. Now I am calling this function insert record. I am making very simple program for better understanding. ठीक है, simple सा दे दिया कि इस तरीके से अपने add, जब भी अपने कोई record add करना है तो write row लेना है. Okay. So I am saving this program in the function in a desktop. Name of the CSV one. I am saving this. I am running the program. So heading is already written there in the file. I am giving here admission number 101. Name is A, grade is A1. First record data there. So अब हमने check करना है कि क्या वो file में data दिया भी है कि नहीं. File is result. Yes, CSV file है. CSV नहीं नहीं वो मेरी पाइथन की फाइल है, बट जो मैंने डाटा राइट किया है वो रिजल्ट डॉट सी एस पी. सो आई एम गोइंग टू ओपन रिजल्ट डॉट सी एस पी फाइल नोट पैड. तो यहां पे देखो आपको डाटा ये देखो, ठीक है. अब जो नेक्स्ट टाइम जो आपने डाटा इंसर्ट कराना है, इन दैट केस वी विल यूज कमेंट हियर बिकॉज वी आर वी हैव ऑलरेडी टाइप दी हेडिंग. बार बार हेडिंग थोड़ी करेंगे बार बार, ठीक है. अब नेक्स्ट टाइम आई एम रनिंग दिस प्रोग्राम अगेन, आई एम क्लोजिंग दिस. सो रूट नंबर टू, नेम इज सपोज बी, ग्रेड इज A2. Clear concept? This is your writing the data.
हाँ करो बेटे को नो डाउन प्लीज. एक एक और चीज बेटा इसमें ना आपने देखा होगा कि देर इज अ ब्लैंक लाइन इन आफ्टर ईच लाइन. ठीक है देर इज अ ब्लैंक लाइन इज हियर. सो हियर व्हेन यू ओपन द फाइल हियर आपने यहाँ पे एक लाइन देनी है न्यू लाइन. न्यू लाइन कैरेक्टर न्यू लाइन सिंगल कोट स्टार्ट सिंगल कोट्स क्लोज. ठीक है इसके इसके बाद नोट करना बेटा पहले देखिए सेव कर लेते पहले सेविंग दिस रन द प्रोग्राम. हियर इज रोल नंबर थ्री एडमिशन नंबर थ्री नेम सी एंड ग्रेड इज बी वन. ये अपडेट क्यों नहीं हुआ क्योंकि हमने फाइल ओपन की हुई. I am again opening the file result.csv. ये लगाना बेटा स्लैश आर स्लैश एफ. ठीक है अब ये लाइन चेंज नहीं होगी आपके पास गैप नहीं होगा वैसे यहाँ पे गैप है. तो नोट डाउन दिस कोडिंग सेक्शन पे किसमें बेटा राइट में क्या होगा डेटा एवरी टाइम डेटा विल बी ओवर रिटन प्रीवियस डेटा डिलीट हो जाएगा न्यू डेटा ऐड हो जाएगा. तो अपेंड मोड हम इसलिए लगाते हैं कि प्रीवियस डेटा विल रिमेन इन द फाइल और न्यू डेटा विल बी एडेड. यस ऑनलाइन स्टूडेंट्स एनी डाउट हियर. नो सर. After that, we will read the file. Again, you open the file in a reading mode. ठीक है इन प्लेस ऑफ राइटिंग मोड आपने रीडिंग मोड में ओपन करना है. बेटा एक जैसे हमने फाइल किसी के से ओपन की थी ओपन फंक्शन लगा के देयर इज अनदर मेथड आप ऐसे लिख सकते हो यहां पे विद ओपन ये लूप बन जाएगा कि जब तक रिकॉर्ड ना मिले विद ओपन रिजल्ट डॉट सी एस पी. इस मोड में फाइल है रीडिंग मोड में एस एफ. ठीक है ये सेम है F is equal to open file in demo the file with your parameter. ठीक है mode तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया ये loop बन गया हमारा. ठीक है
विजिबल। ठीक है, अब आपने क्या करना है, यहां पे जैसे हमने ये क्रिएट किया था राइटर, ऐसे में रीडर क्रिएट करना है। सो इट विल जनरेट एन एनवायरनमेंट फॉर रीडिंग द डेटा फ्रॉम सीएसवी फाइल। तो यहां पे हमने ले लिया आर इज इक्वल टू सीएसवी डॉट रीडर, जो इसके बीच में क्या लोगे आप एफ ले लोगे। ठीक है, नाउ डेटा इज इन आर, आर में सारा का सारा डेटा आ गया हुआ है। अब हमने उसको क्या करना है, वन बाय वन डिस्प्ले करना है। तो यू विल यूज योर लूप फॉर आई इन आर। तो आई में क्या हो जाएगा, फर्स्ट रिकॉर्ड आ जाएगा, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ। एंड इफ यू प्रिंट आई, इट विल रिकॉर्ड फर्स्ट रिकॉर्ड, देन सेकंड रिकॉर्ड, देन थर्ड रिकॉर्ड, लाइक दिस। एंड एट द एंड यू विल हैव टू क्लोज द f dot close. So I am calling this function read record इसका एक सोल्यूशन है, ये बार बार को दे रहा है empty, इसका भी हमें सोल्यूशन बता रहा हूँ। ठीक है, डाटा सारा आ गया। ठीक है, बट जैसे हमारे पास वो प्रॉब्लम थी एट द टाइम ऑफ राइटिंग, एम्प्टी लाइंस आ रही थी, इन द सेम प्रॉब्लम इज हियर, एट द टाइम ऑफ रीडिंग इट इज डिस्प्लेइंग वन एम्प्टी लाइन। ठीक है, तो हम इसको ठीक कर लेते हैं। Now, in case you want to remove that, तो यहां पर हमने क्या करना है, न्यू लाइन, सिंगल कोट स्टार्ट, सिंगल कोट क्लोज, इससे भी नहीं आया चेंज, हमें स्लैश एन लगानी पड़ेगी। पहले इसको मूड कर लो बेटा, note down this one, this portion only, not a complete program, क्योंकि ये हमने modules में बनाया हमने। ऐसे करते हैं, ये पर slash, उसमें हमने slash r और slash n लगाया था ना, ये लगाया था ना, हाँ इसमें ठीक है, स्लैश आर स्लैश आर, दिस ब्लॉक इज फॉर रीडिंग द डेटा, राइटिंग द डेटा, दिस ब्लॉक इज फॉर रीडिंग द डेटा। अब अभी भी ये लिस्ट की फॉर्मेट में आ रहा है ना। ठीक है, इफ यू नीड वांट कि ये जो फॉर्मेट है हमारे पास, ये लिस्ट की फॉर्मेट में ना आए, ठीक है, अलग अलग आए, देखने में इजीली लग रहा, स्क्वायर ब्रैकेट एंड लाइक दिस। तो व्हाट यू विल डू, सिंपली हियर यूज एल आई जीरो कॉमा आई वन, क्योंकि लिस्ट है ये, देन आई टू, ठीक है, और बिफोर द वर्ड यू कैन राइट रोल नंबर। तो आप ऐसे लिख सकते हो रोल नंबर, सॉरी एडमिशन नंबर कॉमा आई जीरो, देन नेम, देन आई वन, देन ग्रेड I2. So different items along with the caption.
this is your question. So during your practical period, you will implement this. No doubt. Online students, any doubt here? No, sir. बेटा देखो यहाँ पे हमने क्या किया था कि जो ओपन फाइल था उसका ऑब्जेक्ट नेम यहीं पे दे दिया था ना एफ इक्वल टू इट मींस हियर वी आर ओपनिंग द फाइल एंड हु विल रिप्रेजेंट दिस फाइल एफ इज रिप्रेजेंटिंग एफ इज इक्वल वैसे ही आपके पास है पर यहाँ पे क्या हो गया ये आपके पास एक लूप बन गया ये लूप की तरह बिहेव कर रहा है इसलिए क्या किया फाइल को ओपन किया और उसको रिप्रेजेंट एफ कर रहा है जितने उसको रिकॉर्ड सारे रिकॉर्ड मिल जाएंगे और सारे के सारे रिकॉर्ड किसमें चले जाएंगे और यहाँ पे सारे के सारा डाटा किस में जाएगा एस में जाएगा फिर वो आपने उसको फिर फाइल में राइट करा दिया फिर बेटा फिर वो हमें रीडिंग के लिए लूप लगाना पड़ेगा तो लूप का मेथड यही है इसका क्योंकि नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स आएंगे ना इसके लिए Now we can use the same loop which we have yesterday used like while ch equal to y. It means this will be a menu based program. Why I'm not using here, but in a binary file I have already used. So in a fifth period, we will do the practical of this. Online student, better in place of making a team of two members, make the team of three members. Otherwise, there will be so many project will be there. So, give the name of three students. Ishpreet has already given the name of three students. Rest of students, please give the name of three students, not two, for your project work. टॉपिक का बेटा एक आपको ना मैं पीडीएफ फाइल बना के दूंगा अलग अलग टॉपिक्स नहीं टॉपिक मैं ओके बेटा आई एम क्लोजिंग द मीटिंग